गांव में दादाजी, उनके बेटे और पोता रहते थे। दादाजी रोज सुबह अखबार पढ़ते हुए पौधों की देखभाल करते। पोता उत्सुकता से पूछता, दादाजी, आप रोज इन्हें पानी क्यों देते हैं? दादाजी मुस्कुराए, पेड़ हमारी सांसों का आधार हैं। जितना इन्हें सींचोगे उतना जीवन लंबा होगा। पिता ने जोड़ा, बेटा, दादाजी सही कहते हैं। पेड़ सिर्फ छाया ही नहीं देते, बल्कि फल, ऑक्सीजन और मिट्टी की उपजाऊ शक्ति बढ़ाते हैं। पोता बोला, मैं भी रोज इन्हें पानी दूंगा। दादाजी ने कहा, यही समझदारी है। भविष्य पेड़ों से ही सुरक्षित है। क्या आप भी रोज पेड़ों को पानी देते हैं?